નમસ્કાર શિક્ષક મિત્રો તથા વિદ્યાર્થી મિત્રો મારી યુટ્યુબ ચેનલ હાર્દિક સ્વાગત કરું છું આજે તમારા માટે લઈને આવી ગયા છે દ્વિતીય પેપર સોલ્યુશન મિત્રો આ વિડિયોની અંદર આપણે પેપરના તમામ પ્રશ્નોનું સોલ્યુશન જોવાના છે જેથી કરીને તમે છેલ્લે કોમેન્ટ કરી શકો કે તમારા કેટલા માર્ક્સ આવ્યા જો મિત્રો તમે પહેલી જ વખત આ ચેનલ પર આવ્યા હોય તો ચેનલને સબસ્ક્રાઇબ કરજો અને બે લાયકન જરૂરથી પ્રેસ કરશો જેથી આનારા તમામ ધોરણના અને તમામ વિષયના પેપરના સોલ્યુશનની નોટિફિકેશન તમને મળતી રહે આ સાથે આ ચેનલ પર કેટલાક મજાના બાળબીને ગીત સ્કૂલની અવનવી પ્રવૃત્તિઓ એક્ટિવિટીઝ અને સાથે વાર્તાઓ અને બીજા ઘણા બધા મજાના વિડીયો મૂકેલા છે જે આપ નિહાળશો તો મિત્રો આ વિડીયોને તમારા તમામ કોન્ટેક્ટ અને તમારા તમામ ગ્રુપમાં ફોરવર્ડ કરશો જેથી દરેકને આ વિડીયોના લાભ મળી રહે ધન્યવાદ તારીખ સોળ ચાર બે હજાર ચોવીસ બાર મંગળવાર ધોરણ છ વિશે હિન્દીના પેપરનું સોલ્યુશન આપણે જોઈશું પ્રશ્ન નંબર એક निम्नलिखित पंक्तियों के भावार्थ अपने शब्दों में लिखिए तो अ पंक्तियों आप त्रण पंक्तियों से त्रन पंक्तियों भावार्थ आप यहाँ नीचे जुशूँ दूर अज्ञान के हो अंधेरे ये पंक्ति में हे ईश्वर तू हमें ज्ञान का प्रकाश दे जिससे हमारे अज्ञान का अंधेरा दूर हो चाहे हम बुराई से बचते रहे तू हमें जिंदगी जितनी भी दे जिंदगी दे वह भलाई हम से भरी हो हमसे हम हम में से किसी की किसी से दुश्मनी ना हो और अगर किसी भी हो जाए तो हमारे मन में उसके बदले लेने की भावना पैदा न हो बीजू से हम न सोचे हमें क्या मिला है एक पंक्ति मत हम कभी न सोचे कि हमें क्या मिला है मिला क्या है बस यह हम यही सोचे कि हमने दूसरों को क्या दिया है हम अपनी खुशियों के फूल सब में बांटे और सबका जीवन सा सुंदर बन जाए हे ईश्वर तू अपनी करुणा का जल बहाकर हम सबके मन का हर पवित्र कर दे देने तीजी जो पंक्ति है ये मोबाइल नहीं है मोबाइल पर बातें कीजिए पेजर और फैक्स का उपयोग कीजिए आज लोग पल भर में मथुरा जयपुर पहुंच जाते हैं जिस पर चलने से जिंदगी बहुत पहुंचने का आनंद मिले विज्ञान ने वह रास्ता आसान कर दिया है तो आप आमाण पंक्ति वर्ष बीजो से प्रश्न नंबर एक प्रश्नों के उत्तर लिखिए हमारा मन पावन कैसे बनेगा तो करुणा के जल से हमारा मन पावन बनेगा बीजू क्या करने से हम दुनिया में यश पा सकते हैं तो समय के साथ चलने से हम दु, दुनिया में यश पा सकते हैं आने वाला कल कैसा होगा तो बीते हुए कल से अच्छा होगा प्रश्न नंबर बे ए सही विकल्प चुनकर वाक्य में फिर से लिखे हमेशा सत्य बोलने वाले को सत्यवादी कहते हैं बीजू लुका छुपी के खेल के लिए कौन सा शब्द प्रयुक्त हुआ है तो आँख मीचोनी यानी कि लुका छुपी नेक्स्ट प्रश्न नंबर ब प्रश्नों के उत्तर संक्षिप्त में लिखिए बापू धन क्यों इकट्ठा कर रहे थे क्या करने से हम दुनिया में यश पा सकते हैं तो क्या करने से हम दुनिया में यश पा सकते हैं तो अगर जो हम क्या करने से तो समय के साथ चलने से दुनिया में यश पा सकते हैं बाकी न प्रश्नों जवाब अपने नीचे जो कि बापू धन क्यों इकट्ठा कर रहे थे तो उस समय देश में आजादी के लिए आंदोलन चल रहा था बापू उसके लिए उसके नेता थे आंदोलन के लिए धन की ज़रूरत पड़ती थी बापू थी यह धन कहाँ से लाते इसलिए वे सारे देश में घूम घूम कर सभाए सभाएं बढ़ते और धन इकट्ठा करते थी नेपोलियन लड़की को अपने घर क्यों ले गया तो लड़की ने अमरुद खराब हो जाने से उसे नुकसान हुआ था नेपोलियन माँ से पैसे दिलाकर उसका नुकसान पूरा करवाना चाहता था इसलिए वह लड़की को अपने घर ले गया कंप्यूटर और इंटरनेट में हमें क्या लाभ हुआ है तो कंप्यूटर से बड़ी से बड़ी गणना भी पलक झपकते हो जाती है बटन दबाते ही बैंक में आपका पूरा खाता सामने आ जाता है घर बैठे रेलवे और सब जगह की टिकट भी हम निकाल सकते हैं मित्र के साथ हमें कैसा व्यवहार करना चाहिए तो मित्र के साथ सच्चाई और ईमानदारी से भरा व्यवहार करना चाहिए मित्र के साथ हमें कभी छल कपट और विश्वासघात करना नहीं चाहिए नेक्स्ट प्रश्न नंबर त्राम निम्नलिखित मुहावरों का अर्थ देकर वाक्य में प्रयोग कीजिए तो सिर पकड़ कर बैठ जाना तो खूब निराश हो जाना और आशा छोड़ देना कहा सुनी होना तब बदज आप मुहावरा से अर्थ अपने नीचे जीशू तो जो सिर पकड़ कर बैठ जाना तो निराश होना उत्तीर्ण छात्रों में अपना नाम वर न देखकर आजू सिर पकड़ कर बैठ गया उल्टे पांव जाना यानी कि फौरन जाना एक नोट पटा देख कर मैं उल्टे पाव दुकानदार के पास गया कहा सुनी होना वाद विवाद होना सीट पर बैठने के लिए दो यात्रियों में कहा सुनी होने लगी रोब जाड़ना यानी प्रभाव दिखाना उस गरीब आदमी पर क्यों रोब जा रहे हो नाक में दम करना बहुत परेशान करना वहाँ बंदरों ने लोगों के नाक में दम कर दिया था अभी आ एक चित्र से दिए गए चित्र के आधार पर दस आठ से दस वाक्य हिंदी में लिखने के है तो यह एक रोड का चित्र है रोड पर एक रिक्शा जा रही है कार जो रही है यहाँ स्कूटर भी जा रहा है सूरज अभी उग रहा निकल रहा है यानी कि सुबह का वक्त है यह एक हेलीकॉप्टर आसमान में उड़ रहा है बड़ी बड़ी दो चार बिल्डिंग भी दिख रही है तो इस प्रकार चित्र का वर्णन हम करेंगे ચિત્ર કે આધાર પર કહાણી લીખીએ તો અહીં એક ચિત્ર આપેલું છે બે હા ચિત્રમાં પહેલાં ચિત્રમાં એક કબૂતર છે કબૂતર અને નીચે કીડી છે તો આપણે હિન્દીમાં કહાણી લખવાની છે એટલે કબૂતર અને કીડી પતાપતી બચાવે છે ને પછી શું થાય એક શિકારી કબૂતરનો શિકાર કરવા આવે છે અને પછી કીડી એને ચટકો ભરે છે તો કબૂતરનો પણ જેવી રીતે બધી બચી જાય છે એટલે ઉપકારનો બદલો ઉપકારથી આપે છે આ વાર્તા વિદ્યાર્થી પોતાના મૌલિક વિચારોમાં લખી શકે છે પ્રશ્ન નંબર છ એ ગઈ પરિચિત કા માતૃભાષામાં અનુવાદ કીજીએ તો અહીં એક આ ફકરો આપ્યો છે હિન્દીમાં એનું માતૃભાષામાં અનુવાદ કરવાનો છે જેમ કે નેપોલિયન જબ છોટા લડકા થા તબી સે વ સત્યવાદી થા નેપોલિયન એક નાનો છોકરો હતો ત્યારથી જ સત્યવાદી હતો એક દિન વ અપની બહન કા બહન ઇલાઈજા કે સાથ આખમી ચોલી ખેલ રહ્યા હતા एक दिवस એ પોતાની બહેન જોડે સંતાકુકડી રમી રહ્યો હતો ઇલાયજા ચીફીદી અને નેપોલિયન ઉસે ઢૂડને કે લિયે ઇધર ઉધર દોડ رہا હતો ઇલાયજા સંતાઈલી હતી ત્યારે નેપોલિયન તેને શોધવા માટે આમતેમ દોડી રહ્યો હતો અચાનક વ એક લડકી સે જા ટકરાય અચાનક એક છોકરી સાથે અથડાયો લડકી અમૃત વેચને કે લિયે જા રહી થી છોકરી જામફળ વેચવા માટે જઈ રહી હતી नेपोलियन के टकराने से उसकी टोकरी नीचे गिर गई नेपोलियन ने अथड़ावा नीचे पड़ी गई कीचड़ होने के कारण उसके सारे अमृत खराब हो गए कीचड़ कारण गया की निम्नलिखित शब्दों का लिंग परिवर्तन करके उसका वाक्य में प्रयोग कीजिए प्रयोग करने के करके लिखिए तो लड़का तो लड़की लड़की यहाँ लड़की है पंडित तो पंडित आइंट अध्यापक तो अध्यापिका शेर तो शेठाणी शेठ तो शेरनी थे विद्यार्थी मौलिक वाक्य बना सके प्रश्न नंबर आठ ए प्रश्न के उत्तर संक्षिप्त में लिखे किताबे किसका स्रोत है तो ज्ञान का स्रोत है पत्र किसने लिखा पत्र क्यों लिखा और दिनांक क्या था यह तरह प्रश्न जवाब आप नीचे जो है पत्र में पता किस और लिखा जाता है तो दाई और लिखा जाता है पत्र कब और कहाँ लिखा गया है तो पत्र चार अगस्त दो हजार ग्यारह को सोसाइटी मुंद्रा जिला कस से लिखा गया है पत्र किसने किसको लिखा पत्र पूजन ने मित्र मनोज को लिखा है पत्र किस विषय के बारे में लिखा है तो पत्र पुस्तकों के महत्व के बारे में लिखा ये तरण तरह प्रश्न जवाब आई क्या नेक्स्ट प्रश्नों के उत्तर लिखिए मनोरज ने कौन सा संकल्प किया था हर रोज एक अच्छी किताब पढ़ने का संकल्प किया बीजू किताब किताबों के बारे में कुंज गांधी जी के विचार क्या थे तो किताबें हमारे मन के लिए साबुन का कार्य करता है ये कुंज गांधी जी के विचार थे किताबें हमें क्या देती है आप प्रश्न और जवाब अपने नीचे जो इो प्रश्न चार पाठशाला में कौन कौन सा अभ्यंज चल रहा था तो वहाँ से गुजरात तो अभ्यंत चल रहा था नेक्स्ट श्न आए निखित वाक्य से उचित स्थान पर विराम चिन्ह लगाकर वाक्य फिर से ठीक है नाम क्या था तो का उसे, उल्टा, चोर को, को, डाटे, तो था ही और अल्पविरा जुआ भी खेलने लगा पूर्णविरा बाल बार केरल की बात है यानी कि पूर्णविरा प्रश्न बाकी किताबों का महत्व क्या है तो किताबें हमें ज्ञान देती है वे अच्छे बुरे की पहचान कराती है किताबों से हमारी जिज्ञासा पूरी होती है ज्ञान विज्ञान को गतिमान रखने का काम पुस्तकें करती है पुस्तकों से सच्ची मित्र का लाभ अवश्य मिलता है इस तरह हमारे जीवन में पुस्तकों का बहुत महत्व है अथवा अच्छा तो पुस्तकें हमें क्या क्या सिखाती है इन जवाब आज अवश्य नेक्स्ट निम्नलिखित कहावत का अर्थ स्पष्ट

નેક્સ્ટ નિમ્નલિખિત વિષય પર નિબંધ લીખીએ તો વિદ્યાર્થીઓ અહીંયા પોતાના મૌલિક વિચારોના નિબંધ લખી શકે છે અને છેલ્લું છે નિમ્નલિખિત પરિસ્થિતિ પર આપણે પત્ર લખવાનો છે તો અહીં જો પત્ર લખેલો છે આમાં વિદ્યાર્થીઓ પોતાના જન્મદિવસની બધાઈ માટેનો પત્ર પોતાના મૌલિક વિચારોના આધારે લખી શકે છે એના પછી આપણે જીપી લો મહાવરનો અર્થ રહી ગયા ત્યાં જોઈ લઈએ ઉલ્ટા ચોર કોતવાલકો ડાંટ રહે તો અપરાધી દ્વારા નિર્દોષકો ધમકાના આસમાન છે ગિરા ખજૂરમાં અટકાત એક મુસીબત છે છુટકાર દૂસરી મુસીબતમાં ફસના તો જો જૈસી કરણી વેસી બનને કીએ હુએ બુરે કામ કા ફલ ભુગત ના ધન્યવાદ મિત્રો જો મિત્રો વિડીયો ગમ્યો હોય તો ચેનલને લાઇક કરજો કોમેન્ટ કરજો અને સબસ્ક્રાઈબ કરજો જેથી આવનારા તમામ વિડીયોના નોટિફિકેશન તમને મળી રહે આભાર